हेलो एवरीवन। तो आज मैं फिर आपको लेके चल रही हूँ हिमाचल में। तो देखिए हिमाचल की ग्रीनरी, नेचुरल ब्यूटी देखिए, नेचर की ब्यूटी देखिए अच्छी तरह से आज तो आप। वाओ ब्यूटीफुल, कसम से रूह को सुकून मिल जाता है। ये चारों तरफ की शांति और हरियाली देख के दिल खुश हो जाता है। एक अलग सी खुशी छा जाती है मन में। कितना सुंदर नज़ारा है। ये पहाड़, ये हरे हरे पेड़, चारों तरफ की हरियाली मन को गदगद कर देती है खुशी से। मेरे को तो भाई नेचर से बहुत प्यार है। मेरे को तो नेचुरल ब्यूटी बहुत ही सुंदर लगती है भाई। देखिए तो अगर आपको कभी भी हिमाचल आने का मौका मिले तो पक्का आना, कभी मत छोड़ना वो मौका। खासकर कुल्लू मनाली, शिमला, मंडी, कांगड़ा, बीड़, इन साइड तो पक्का घूमना। बीड़ में आप ग्लाइडिंग का भी आनंद ले सकते हो। देखिए कितना ही सुंदर नज़ारा है भाई। मौसम देखिए, मौसम कितना सुहावना मौसम है। और पता है यहाँ अगस्त के महीने में मतलब ठंड लग रही है, रोंगटे खड़े कर देने वाली ठंड लग रही है। देखिए कितना सुंदर मौसम है भाई। और क्या एक अलग ही सुकून मिल रहा है ये सब देख के। आंखों को भी सुकून मिल रहा है और दिल में भी एक खुशी हो रही है अलग सी। बहुत ही सुंदर भाई। ये देखिए यहाँ के खेत, फसल यहाँ की, ये मक्की की फसल है। यहाँ के लोग बहुत मेहनती होते हैं, बहुत मेहनत करते हैं।